ये मेरे पास MP3 का बोर्ड है। चार्जिंग जैक उखड़ चुका है और साथ में इसके जो पॉइंट्स होते हैं वो भी उखड़ चुके हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर इस तरह का फॉल्ट आपके पास आ जाए तो नोकिया का चार्जिंग जैक किस तरह लगाना है, क्योंकि अब ये वाला जो जैक है लगने के काबिल नहीं है। दो चीज़ें हमेशा मजबूती मांगती हैं, एक बैटरी टर्मिनल और दूसरा चार्जिंग जैक। इसके पॉइंट्स मैंने साफ़ कर लिए हैं। राइट साइड वाला नेगेटिव है और लेफ़्ट साइड वाला पॉजिटिव है। अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद चार्जिंग जैक को उल्टा करके रख लेना है और बिल्कुल हल्की सी एल्फी लगानी है। ज़्यादा एल्फी नहीं लगानी, ज़्यादा लगाने की सूरत में चार्जिंग जैक के अंदर चली जाएगी और चार्जिंग जैक ख़राब हो जाएगा। क्योंकि थोड़ी सी एल्फी मैंने इसलिए लगाई है कि मैंने अब इसकी वायरिंग करनी है, यानी कि कनेक्शन लगाने हैं, तो ये हिलता ना रहे। इसकी जो लेफ़्ट साइड होती है, अगर सुराख अपनी तरफ रखें और जैक उल्टा हो तो इसकी जो लेफ़्ट साइड होती है वो पॉजिटिव होती है और राइट साइड इसकी नेगेटिव होती है। डायरेक्शन आप देख लें। तो करना क्या है, जो इसके दो पॉइंट्स हैं बोर्ड के ऊपर बने हुए प्लस और माइनस, उधर से हमने पॉइंट्स उठा लेने हैं। एक पॉइंट मैंने उठा लिया है, बिल्कुल उसी तरह दूसरा भी उठा लेना है पॉइंट, और डबलिंग नहीं होनी चाहिए। दोनों पॉइंट्स अलग अलग होने चाहिए। पॉइंट्स मैंने लगा दिए हैं और अब यही पॉइंट्स मैंने जैक के ऊपर इस्तेमाल करने हैं। ये आप देख सकते हैं, इसको मैंने पॉजिटिव और दूसरे पॉइंट को मैंने नेगेटिव यूज़ करना है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि थोड़ी सी तो एल्फी लगाई है तो चार्जिंग जैक की मजबूती कैसे बनेगी। कनेक्शन लगाने के बाद मैं आपको मजबूती भी करके दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि इसके दोनों पॉइंट्स मैंने अलग अलग कर दिए हैं। ठीक हो गया जी, प्लस और माइनस। अब जो असल इस पर काम करने वाला है, जो बहुत ज़रूरी काम है, वो ये है, मैजिक इस्तेमाल करनी है। याद रहे कि जब भी मैजिक आपने मिक्स करनी है, कोई प्लास्टिक टाइप चीज़ नीचे रखनी है। अदरवाइज़ अगर आपकी काउंटर पर ही मिक्स करने की आदत पड़ गई तो 2-4 माह में काउंटर की शक्ल बहुत ख़राब हो जाती है। जिस तरह मैं ये प्लास्टिक की चीज़ लेकर उसके ऊपर मिक्स कर रहा हूँ, आप भी मैजिक को इसी तरह मिक्स किया करें। अब चार्जिंग जैक के इर्द गिर्द मैजिक लगा देनी है। जहाँ से चार्जर इन होना है उधर नहीं लगानी। ये आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त मैजिक मैंने लगा दी है। अब हमने करना क्या है, तकरीबन 10-15 मिनट के लिए इसको हमने छोड़ देना है। तो ये अब देखें, लाइट ऑन हो गई चार्जिंग की, यानी कि इसका फॉल्ट हल हो चुका है।